हेलो दोस्तों, मैं हूं विवेक और मैं आज आपके लिए लाया हूं इंटेक्स ओल्ड मॉडल होम थिएटर जो कि साउंड नहीं आ रहा है इसमें बहुत दिनों से रखा होने के कारण। चेक करते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। पहले तो इसके वॉल्यूम से ही चेक करेंगे। इसमें साउंड नहीं आ रहा है। देखो वो साइड में मोबाइल में सॉन्ग प्ले है, वॉल्यूम भी इसके काम नहीं कर रहे हैं। अब इसको हम ओपन करके देखते हैं। ओपन करके इसके पहले तो वॉल्यूम चेंज करेंगे। इसके वॉल्यूम भी प्रॉब्लम कर रहे हैं तो वॉल्यूम को ओपन कर लेते हैं। वॉल्यूम ओपन करने के बाद देखते हैं इसके वॉल्यूम रिप्लेस करते हैं। कुछ इस तरीके से शोल्डर रिमूव करने के बाद इसके वॉल्यूम आसानी से निकल जाएंगे। वॉल्यूम निकलने के बाद इसमें नए वॉल्यूम डालेंगे। ये इसका ओल्ड वॉल्यूम है। अब इसमें हम वॉल्यूम निकालने के बाद इसमें हम नए वॉल्यूम डालेंगे। ये पुराने वॉल्यूम है। अब नए वॉल्यूम ये रहा, इसको हम लगाते हैं। वॉल्यूम डालने के बाद चेक करेंगे, इसको फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के बाद इसको चला के देखेंगे। ये हमारा होम थिएटर फिट हो गया है। अब इसमें अभी भी साउंड नहीं आ रही है। साउंड तो आ रही थी पर वो बहुत बेकार साउंड आ रही थी। बेस भी इसका अच्छा नहीं आ रहा था, इसलिए हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखते हैं कि इसका बेस क्यों सही नहीं आ रहा है। देखा तो इसमें बहुत सारे ये तो चूहों ने कतर दिया है इसका, वो है वायरिंग भी कतर दी है। और इसका देख सकते हो आप ऊपर भी ख़राब पड़ा है। धीरे धीरे करके सारे जैक निकाल लेंगे। इसका जैक निकालने के बाद इसकी जो ऑडियो प्लेट है वो बाहर आ जाएगी और बाहर आने के बाद इसका ट्रांसफार्मर निकालेंगे। ट्रांसफार्मर निकालने के बाद इसका वूफर भी बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि चूहों ने इसके वूफर को कतर डाला है। ये देखिए हमने प्लेट ट्रांसफार्मर बाहर कर ली है। अब हम इसका वूफर भी बाहर करेंगे, फिर इसको क्लीन करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी गंदगी भरती है चूहों ने। ये इसका वूफर बाहर आ चुका है। बाहर निकालने के बाद हम इसमें नया वूफर डालेंगे। पहले इसको क्लीन करते हैं। क्लीन करने के बाद इसमें नया वूफर डालेंगे। तो इस तरीके का दिखता है हमारा नया वूफर। हमने इसमें नया वूफर फिट कर दिया, फिट कर रहे हैं। फिट करने के बाद कुछ हमारा वूफर इस तरीके का दिखेगा। इस तरीके का दिखेगा फिट करने के बाद हमारा नया वूफर, जो कि इसमें अंदर ही रहता है। अब हम इसके एक एक करके सारे जैक लगा लेंगे। पीसीबी के सारे जैक लगा लेंगे। पहले तो ट्रांसफार्मर कसेंगे और इसकी जो वायरिंग कतर दी है उसको ठीक करेंगे। वायरिंग ठीक करने के बाद ट्रांसफार्मर अंदर कस दिया है और इसके सारे जैक लगा लेंगे एक एक करके हम। देखिए कुछ इस तरीके से सारे जैक को हम फिट कर लेंगे। फिट करने के बाद इसमें वीटी भी कनेक्ट करेंगे। वीटी का वीडियो बाद में आएगा इसका, क्योंकि ये सिर्फ ऑक्स पे चलता है। अभी ये हमने इसमें वीटी भी कनेक्ट कर दिया है। अब इसको प्ले करके देखते हैं। देखो